हेलो गाइस, हमेशा के लिए इस वीडियो में फिर से स्वागत है। मैं हूं मोहन टेक्नोलॉजी। आज इस वीडियो में हम बिल्ड करने वाले हैं पीसी, गेमिंग पीसी बनाने वाले हैं। तो इसमें क्या क्या लगा रहे हैं, तो ये हमारा मदरबोर्ड गीगाबाइट की तरफ से B450 MS2H मदरबोर्ड 4K सपोर्टेड है, 8 GB। और पावर सप्लाई NT स्पोर्ट BH450L का पावर सप्लाई, तो ये हम ले रहे हैं यूज में। और Ryzen 5 5600G विथ रैंडम ग्राफिक कार्ड, प्रोसेसर 6 कोर 12 थ्रेड, और XPG का रैम 8 GB 3200 मेगाहर्ट्ज़। तो एक सिंगल चैनल लगा रहे हैं, तो मैं एक यूज कर रहा हूँ। और WD का ब्लू 250 GB का ये SSD, NVMe और कैबिनेट आर्टिस्ट Z200। आगे साइड में आपको फ्रंट पर RGB लाइट दिखेगा। उसके बाद इसमें टेम्पल ग्लास भी बढ़िया है क्वालिटी का, और 3 ठे अंदर फैन लगा है जो RGB। तो चलिए इस वीडियो में हम बनाते हैं। मदरबोर्ड को निकाल लेते हैं। निकालने के बाद देखते हैं इसमें क्या क्या है। तो इसमें हार्ड डिस्क केबल मिल जाता है, और मदरबोर्ड प्लेट जो बैक प्लेट है, और ये मदरबोर्ड हमारा। और निकालने के बाद चारों स्क्रू को निकाल लेना है जो प्रोसेसर लगाने के लिए। तो चारों नट को हम खोल लेते हैं। खोलने के बाद इसमें हम प्रोसेसर लगाएंगे। जो हटा लेना है। प्रोसेसर पहले निकाल लेते हैं। उसका फैन हो गया, जो कूलिंग फैन। और प्रोसेसर इसको ये स्टिकर साथ दिया है। प्रोसेसर पहले इंस्टॉल करते हैं। पहले इस लॉक को ऊपर उठा कर लेना है इस डॉट से, और ये जो प्रोसेसर में डॉट दिया इसको मैच कराना है। तो ये परफेक्ट बैठ गया है, ये लग गया है। तो इसको हम बंद कर देते हैं। तो ये लग गया, हमारा प्रोसेसर इंस्टॉल हो गया। इस फैन, कूलिंग फैन को लगाते हैं। तो इस पे हीट सिंक लगा है, जो आप देख सकते हैं। तो ये इस तरह लगेगा। CPU फैन का वायर लगा लेना है मदरबोर्ड में, जो बगल में दिया है। इसको हम छोटा कर लेते हैं। वो उसी जगह लगा देंगे जहाँ पे लगाने के लिए दिया है। SSD लगाते हैं, WD का ब्लू 250।
इसमें लगा देना है जो उसके साइज का दिया है, और स्क्रू खोल के उसके बाद स्क्रू कसना है। रैम लगाते हैं 8 GB का सिंगल चैनल। XPG का जो हीट सिंक के साथ आता है। तो पहले इसको ओपन कर खोल लेना है, उसके बाद मैच करा के लगाना है इसको, और इसको दबाएंगे वो लग जाएगा। तो ये हो गया। कैबिनेट में मदरबोर्ड को हम लगाते हैं। इसमें पहले मदरबोर्ड लगा लेते हैं। कैबिनेट में 3 ठो फैन लगा है RGB, जो आप देख सकते हैं वाइट। मदरबोर्ड को लगाते हैं कैबिनेट में, तो बढ़िया से लगाना है इसको जो परफेक्ट बैठ जाए। पहले हम प्लेट को लगा लेते हैं, बैक पैनल मदरबोर्ड का। इसको आपको बैठाना है, अब लगाएंगे लग जाएगा। तो हम इसको लगा लेते हैं। मदरबोर्ड को स्क्रू से कस लेना है। कसने के बाद इसमें वायर लगाएंगे। बढ़िया से 4 स्क्रू लगा कस लेना है इसको, मदरबोर्ड को। कैबिनेट में जो दिया है USB वाला, उसको लगा लेना है, USB पोर्ट वाला। और आरडीओ को लगा लेना है। उसके बाद दूसरा वाला USB। पावर सप्लाई को लगाते हैं, तो इसका पावर लीड मेन लाइन वाला, और ये हमारा पावर सप्लाई। तो ये तार मैनेज करने के लिए दिया है, और हमारा ये पावर सप्लाई है, ब्लैक और इसका बॉडी है, देख सकते हैं। तो कैबिनेट उल्टा करके लगाना है इसको, जो बढ़िया नीचे फैन जो उसका एयर पास हो नीचे की तरफ। और चारों स्क्रूज इसमें दिया है, तो इसमें से निकाल लेना है। और रिपेयर गोली इसमें है जो जंगों के लिए, इसको रख देंगे। तो स्क्रू कस लेते हैं पहले।
पावर सप्लाई लग गया है और इसका मेन जो कनेक्शन है, जो मदरबोर्ड का जो मोटा वाला वायर है, इसको पहले हम लगा लेते हैं। ये जो इसको पहले मैनेज कर लेते हैं वायर को बढ़िया से। तो हम इसको बांध देते हैं कि एक जगह रहे, लगाने में और दिक्कत ना हो, इसलिए हम इसको पहले बांध देते हैं। बांध लेते हैं और इस तरफ हमारा जो वायर है मदरबोर्ड का, इसमें हम लगा देते हैं मेन वाला। तो लग गया है, हम देख सकते हैं लग गया। और ये है सीपीयू वाला, तो इसको लगाते हैं। इसको इस जगह से लगाएंगे कि वहाँ पे चला जाए और बढ़िया से लगा देंगे। तो इसको भी बांध लेते हैं। तो यहाँ पे अंदर है जो कोन, और लगाने के बाद इसमें हम पावर स्विच और एलईडी का लगाएंगे। इसे बढ़िया तरीके से बांध देंगे एकदम कि जो तार है इधर उधर ना हो। ऊपर का साइड एक बंद देते हैं। और नीचे के साइड में भी बांध देंगे। सीपीयू वाला जो वायर है, इसको बांधने के बाद इसको मैनेज कर देंगे बढ़िया तरीके से तार को। और एक यहाँ पे भी जो हमारा देखने में बढ़िया लगेगा पीछे का तार मैनेजमेंट। जो आरजीबी लाइट का ये है, तो हम इसमें साटा वाला सप्लाई दे देंगे तो हमारा ये हो जाएगा, चलने लगेगा। तो ये लग गया। दूसरा का देखते हैं, दूसरा वाला उसको लगा देंगे, पावर दे देंगे। इसको भी हम बांध देंगे तार को। तो यहाँ पे एक हार्ड डिस्क लगा है, उसमें लगा देंगे पावर सप्लाई। बस खाली पावर दिए हैं। उसके बाद इसमें मदरबोर्ड में से लगेगा इसमें जो डाटा ट्रांसफ़र के लिए, तो उसको हम बाद में लगाएंगे। पहले इसको बांध लेते हैं। तो ये सब हो गया पीछे का। और हार्ड डिस्क का जो एक केबल, इसको लगा देंगे। तो हार्ड डिस्क, मदरबोर्ड में हार्ड डिस्क का केबल लगा लेना है। तो ये लग गया। इसका हम बैक प्लेट जो है बैक वाला, इसको लगा देंगे पीछे का। आगे का जो टेम्पर ग्लास है, इसको भी हम लगा देंगे।
और पावर लगाते हैं। पावर केबल लगा के अब चालू करते हैं। और पावर बटन दबाते हैं, देखते हैं कि चालू। तो ये हमारा चालू हो गया, CPU सक्सेस हो गया। तो आप देख सकते हैं लाइट भी जल रही है और 3 टे फैन उस पर लगा, वो भी चल रहा है। तो ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो चलिए बाय बाय।